भैया मैंने सुना है 20 रुपए का चिप्स आप 100 रुपए का खिला रहे हो। भैया आपने सुना तो बहुत गलत है। ये 100 जो आप कह रहे हो ना 100 रुपए का खिला रहा हूं, मैं 140 का दे रहा हूँ। 140 रुपए का यार बहुत अच्छा हमको सिखा महंगा खिला रहे हो भैया यार। अपनी रेसिपी डाल के दे रहा हूँ उसमें। आपकी रेसिपी है? हाँ जी, अच्छा एक बना के दिखाइए भैया। बिल्कुल बना के दिखाएंगे। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। सबसे पहले सबसे पहले तो हमारा ये आएगा पतीला। पतीला। हाँ जी, ये आ गई पत्ता गोभी, ये शिमला मिर्च, आ गई टमाटर, ये आ गई गाजर, और ये आ गई हरी मिर्च, आ गई खीरा गाँव वाला, ये आ गई प्याज, प्याज, कांदा, पनीर। पनीर। हाँ जी, 1000 चटनी। 1000 हाँ जी, आ गई मसाला, मसाला। ये मोमो चटनी, मोमोज की चटनी, तंदूरी। तंदूरी। हाँ जी, ये चिप्स, ये चिप्स। तो चिप्स आ गई। हाँ जी, यार ऐसे कौन बनाता है ना? भरोसा रखो, पैसे नहीं डूबने देंगे आपके। ये हमारा बन गया ही रेडी। तैयार हो गया ये? हाँ जी, क्या बात है ये आएगा जी पैकेट के अंदर। भर करके डाला है। बिल्कुल, आएगा इसके अंदर धनिया। धनिया। हाँ जी, ओए होए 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 चटनी से डाल दिया तो आपने। चटनी सी है। टेढ़ी मेढ़ी सी। मार साले का खोपड़ी तोड़ साले का।